लंबे समय तक सिंगल चाइल्ड पॉलिसी अपनाने के चलते चीन पर कुछ सालों में अजीब संकट पैदा हो गया है। दरअसल चीन की कुल आबादी में बूढ़े लोगों की संख्या बढ़ गई है और युवा यानी कि कामकाजी उम्र के लोगों में कमी आने लगी है। इससे घबराकर चीन की सरकार ने अब ज्यादा बच्चे पैदा करने पर जोर देने लगे हैं। इसके लिए चीन की एक कंपनी ने अपने ही कर्मचारियों के लिए बम्पर ऑफर पेश किया है और वो ये है कि तीसरा बच्चा पैदा करने पर कंपनी अपने कर्मचारियों को 1 साल तक की छुट्टी और 11.5 लाख रुपए का बोनस दे रही है। दोस्तों, चीन की सिंगल चाइल्ड पॉलिसी का 3 चाइल्ड पॉलिसी में बदलना आगे क्या बदलाव लाने वाला है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए और साथ ही ऐसे ही अमेजिंग इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमें लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।